एक बार की बात है। मिट्ठू नाम का एक प्यारा तोता था। एक दिन वो उड़ते उड़ते एक जादी दुनिया में पहुंच गया, जहां हर तरफ लावा केक के पहाड़, चॉकलेट के झरने और मीठी खुशबू थी। जैसे ही मिट्ठू ने एक लावा केक चोंच से छुआ, उसके अंदर से गरम गरम चॉकलेट बहने लगी। मिट्ठू खुशी से गुनगुनाने लगा और बोला, ये तो सपनों की दुनिया है। सब केक हंसने लगे और मिट्ठू के साथ नाचने लगे। खुशी, मिठास और दोस्ती से भरी वो दुनिया मिट्ठू कभी नहीं भूला।